खांसी की समस्या से हो परेशान तो डरने की क्या है बात। पहला आयुर्वेदा है आपके साथ। तो नमस्कार दोस्तों, मैं अमित स्वागत करता हूं आपका पहला आयुर्वेदा। सर्दी आ रही है तो बहुत ज्यादा खांसी की और जुकाम की जो शिकायतें हैं बढ़ जाती हैं। बहुत आम बात हो जाती है। कईयों को काली खांसी हो जाती है, किसी को नजला है, किसी को नॉर्मल सूखी खांसी होती है, किसी को कफ वाली बलगम वाली खांसी हो जाती है। तो उसका आयुर्वेद में बहुत ही सुंदर, बहुत ही सटीक और सरल उपाय बताए गए हैं। उन उपायों के बारे में जिक्र करेंगे। आपको बताते हैं कौन सी औषधि कैसे लेनी है, उसका सही उपयोग कैसे करना, प्रयोग कैसे करना है। सबसे पहला उपाय, अखरोट लेना है छिलके समेत। उसकी आपको भस्म बना लेनी है। भस्म बनाकर 1 ग्राम भस्म और 6 ग्राम शहद दोनों को मिलाकर आपको सुबह शाम उसका सेवन करना है। खांसी में किसी भी तरह की खांसी हो उसमें आपके लिए लाभदायक होगा। दूसरा उपाय, 15 पत्ते तुलसी के और 9 दाने काली मिर्च के चाय बनाकर आपको इसकी चाय पीनी है सुबह शाम। नहीं, कैसी भी खांसी हो, जुकाम हो, बुखार हो, नजला हो, बहुत ही जल्दी रिलीफ मिलता है। बहुत जल्दी खांसी खत्म हो जाती है। साधारण खांसी अगर आपको है तो आपको लेना है अदरक का रस। अदरक का रस शहद के साथ मिलाकर उसका सेवन करने से कैसी भी खांसी हो वो नष्ट हो जाती है। अगला उपाय, काली मिर्च। काली मिर्च को कूट पीस कर कपड़े के अंदर से छान लो। 2 से 4 ग्राम आपको शहद में मिलाकर लेनी है। सूखी खांसी हो, बलगम वाली हो, राहत मिलेगी। जो हमारे घर में बुजुर्ग हैं, हमारे बड़े हैं, अगर रात को उनको बहुत ज्यादा खांसी आती है जिसमें बलगम भी नहीं निकलता, जिसमें कफ नहीं निकलता है, तो उसके लिए क्या करना है, काले नमक की डली लेनी है और साइड में उसको चबाना नहीं है, उसको साइड में मुंह में दबा के रखना है। वो अपने आप घुल जाएगी। उसको चूसते रहना है, थूकना नहीं है। जैसे जैसे वो अंदर घुलेगी खांसी में बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। चौथा उपाय सुन लो जो आपको करना है। 20 ग्राम आंवला चूर्ण, 125 ग्राम दूध और 400 ग्राम आपको लेना है पानी। तीनों चीजों को फ्राई पैन में चढ़ा लो। धीमी आंच पर उसको पकाना है। जब सारा मिश्रण, आपका जितना भी सारा मिश्रण आपने बनाया है वो जब दूध के जितना बच जाए, 125 ग्राम जब आपका बच जाए, 125-30 ग्राम, तब आपको उसको छान लेना है। सुबह शाम रोगी को पिलाना है। कैसी भी भयंकर खांसी हो खत्म हो जाएगी। कैसी भी भयंकर खांसी हो खत्म हो जाएगी। सूखी खांसी का अब जो उपाय बता रहा हूं उसका शर्तिया इलाज है। केले के सूखे हुए पत्ते, केले के सूखे हुए पत्ते लेने हैं, उनकी राख बना लेनी है, उसको कपड़े के अंदर से छान लेना है और किसी बर्तन में डालकर रख लो। गर्मी है तो नमक के साथ, अगर सर्दी है तो शहद के साथ थोड़ी थोड़ी सुबह शाम उसको चाटना है। कैसी भी खांसी हो, शर्त के साथ उसका इलाज आयुर्वेद में लिखा गया है। अगला उपाय, हरड़, पहेड़ा, आंवला, काली मिर्च, सौंठ और पीपल, 6 की 6 चीजों को बराबर बराबर हिस्से में लेके उनको कूट पीस कर चूर्ण बना लो। चूर्ण बनाने के बाद आपको 2 से 3 ग्राम डेली शहद में मिलाकर चाटना है। उससे किसी भी प्रकार की खांसी हो लाभ मिलता है। अगला उपाय, जिनको बहुत भयंकर नजला रहता है, 3 दिन में ठीक हो जाता है। 3 ग्राम मुलेठी, 1 ग्राम दालचीनी और 7 दाने छोटी इलायची के, 400 ग्राम पानी में इसको अच्छे से उबाल लेना है। उबालने के बाद आपको इसको छानकर ठंडा कर कर इसमें मिश्री मिलानी है। मिश्री मिलाकर आपको इसका सुबह शाम सेवन करना है। कैसा भी नजला हो 3 दिन में ठीक हो जाएगा। इसमें परहेज सुन लो, इसके खास करके परहेज भी हैं। लाल मिर्च, गुड़, तेल और खटाई, 4 चीजों के आपको परहेज रखने हैं। अगला उपाय, 6 ग्राम अदरक का रस और 6 ग्राम शहद में मिलाकर आपको इसका सेवन करना है। 5 रोगों में लाभ मिलता है। श्वास के रोग, सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ,
इन 5 तरह के रोगों में 100% इसका लाभ मिलता है। 2 से 3 काली मिर्च के चूर्ण को शहद में मिलाकर बच्चों को देने से 100% इसका आराम मिलता है। पान के पत्ते का रस शहद में मिलाकर बच्चों को चटाने से सारा जो कफ है वो बाहर निकल जाता है। आयुर्वेद में खांसी के लिए कुछ उपाय बताए हुए हैं। लंबी बहुत हो जाती है वीडियो, तो इसलिए मैंने सारे उपाय का तो जिक्र नहीं कर पाया था। ये कुछ उपाय हैं जिनसे आपकी खांसी, बीमार व्यक्ति ठीक हो सकता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो। नीचे सब्सक्राइब का बटन है भाई, सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दो। अगर आप मेरे तक अपना प्यार पहुंचाना चाहते हो, अपना आशीर्वाद पहुंचाना चाहते हो, तो सब्सक्राइब जरूर करें।